अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं आपका भाई मोहम्मद उमर अली कुरैशी आज आपको दिखाने जा रहा हूँ पैरट। ये रा नस्ल के तोते हैं जो कि आम तोतों से बड़े होते हैं। इनके प्राइस 1 लाख के नियर अबाउट्स होती है। इनके पिंजरों के ऊपर ये माल्टे का दरख्त है और माल्टे के दरख्त के साथ एक अमरूद का दरख्त भी है। ये बोल ये खाली है नहीं डब्बे में ये कौन सी नस्ल है? ये फिशर है। वहाँ निकलो, अंडे जले होने इस तरफ देखें, जो तोती थी रा नस्ल की, दूसरी तरफ ये अपने बॉक्स नुमा घर से बाहर आ चुकी है। ये इसका बहुत बड़ा पिंजरा है जिसमें ये घूम सकती है इजीली। ये है वो तोते, इस तोते को मिर्च खिलाओ। ये मिर्चें बहुत शौक से खाती हैं। इनको मकई, सूरजमुखी और क्या कहते हैं, चावल, गंदम और बाजरा इनको खिलाया जाता है। इनको एक घोंसला भी दिखाया और ये मिर्ची बहुत ही शौक से खाती हैं। ये देखे किस तरह से ये नीचे आ रही है मिर्ची खाने के लिए। ये इनको मिर्ची खिलाने की कोशिश कर रहे हैं और इसको कह रहे हैं कि भाई बात करो, बोलो। इसको बोलने की ये इससे बुलवा रहे हैं, कहो मिठू तोता, मिठू। ये मिर्ची बहुत शौक से खाते हैं। मिठू मिठू तोते कितने बोल रहे हैं वाले मिठू मिर्ची खिलाए। मिठू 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 बोले मिठू। एक घंटे के लिए मिठू मिठू दे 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 दे। वो भी देख रहा है।